जंगल में ये आवाजें आपकी जान भी ले सकती हैं। जो सुनाई दे तो तुरंत वहाँ से भाग जाना। सबसे पहले अगर आप जंगल में किसी झील के आसपास हो और आपको ये आवाज सुनाई दे तो वहाँ से जितना दूर हो सके भाग जाओ, क्योंकि ये एक एलिगेटर की आवाज थी जो कि आपके आसपास ही मौजूद था, जो कि कभी भी आप पर अटैक कर सकता है। नेक्स्ट, अगर आप किसी घने जंगल में घूम रहे हो और आपको ये प्यारी सी आवाज सुनाई दे तो तुरंत वहाँ किसी पेड़ पर चढ़ जाओ। और हाँ, किसी इंसानों की आवाज समझने की गलती मत करना, वरना वो आपकी आखिरी गलती होगी, क्योंकि वो हाइनस के ग्रुप की आवाज थी जो कि एक दूसरे से कह रहे थे कि उनका शिकार यानी कि तुम उन्हें मिल चुके हो। और लास्ट, अगर ये आवाज आपको जंगल में सुनाई दे तो समझ जाना आपका खेल खत्म। दरअसल ये एक भालू की आवाज थी जो कि आपको आसानी से मार सकता है।